ਕਿਉਂਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਵੀ ਸੱਚ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਇੱਕ ਓਅੰਕਾਰ ਸਤਨਾਮ ਕਰਤਾ ਪੁਰਖ ਨਿਰਭਉ ਨਿਰਵੈਰ ਅਕਾਲ ਮੂਰਤ ਅਜੂਨੀ ਸੈਭੰ ਗੁਰਪ੍ਰਸਾਦ ਜਪ ਆਦਿ ਸੱਚ ਜੁਗਾਦ ਸੱਚ ਹੈ ਭੀ ਸੱਚ ਨਾਨਕ ਹੋਸੀ ਭੀ ਸੱਚ ਸੋਚੈ ਸੋਚ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਸੋਚੀ ਲੱਖ ਵਾਰ ਚੁੱਪੈ ਚੁੱਪ ਨਾ ਹੋਵੇ ਜੇ ਲਾਏ ਰਹਾਂ ਲਿਵਤਾਰ ਭੁੱਖਿਆ ਭੁੱਖ ਨਾ ਉਤਰੀ ਜੇ ਬੰਨਾ ਪੁਰੀਆ ਭਾਰ ਸਹਿਸ ਸਿਆਣਪਾ ਲੱਖ ਹੋ ਹੇ ਤਾਂ ਇੱਕ ਨਾ ਚੱਲੈ ਨਾਲ ਕੇਵ ਸਚਿਆਰਾ ਹੋਈਐ ਕੇਵ ਕੂੜਾ ਤੁੱਟੈ ਪਾਲ ਹੁਕਮ ਰਜਾਈ ਚਲਣਾ ਨਾਨਕ ਲਿਖਿਆ ਨਾਲ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਆਕਾਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਈ ਹੁਕਮੀ ਹੋਵਨ ਜੀ ਹੁਕਮ ਮਿਲੈ ਵਡਿਆਈ ਹੁਕਮੀ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਹੁਕਮ ਲਿਖ ਦੁੱਖ ਸੁੱਖ ਪਾਈ ਹੈ ਇੱਕ ਨਾ ਹੁਕਮੀ ਬਖਸ਼ੀ ਸਿੱਖ ਹੁਕਮੀ ਸਦਾ ਭਵਾਈ ਹੈ ਹੁਕਮੈ ਅੰਦਰ ਸਭ ਕੋ ਬਾਹਰ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕੋਏ ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੈ ਜੇ ਬੁੱਝੈ ਤਾਂ ਹੋਮੈ ਕਹਿ ਨਾ ਕੋਏ ਗਾਵੈ ਕੋ ਤਾਣ ਹੋਵੈ ਕਿਸੈ ਤਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਦਾਤ ਜਾਣੈ ਨੀਸਾਣ ਗਾਵੈ ਕੋ ਗੁਣ ਵਡਿਆਈਆ ਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵਿਦਿਆ ਵਿਖਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਸਾਜ ਕਰੇ ਤਨ ਖੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜੀ ਲੈ ਫਿਰਦੇ ਗਾਵੈ ਕੋ ਜਾਪੈ ਦਿਸੈ ਦੂਰ ਗਾਵੈ ਕੋ ਵੇਖੈ ਹਾਦਰਾ ਹਦੂਰ ਕਥਰਾ ਕਥੀ ਨਾ ਆਵੈ ਤੋਟ ਕਾਥੇ ਕਥ ਕਥੀ ਕੋਟੀ ਕੋਟ ਕੋਟ ਦੇਦਾ ਦੇ ਲੈਂਦੇ ਥੱਕ ਪਾਹੇ ਜੁਗਾ ਜੁਗੰਤਰ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ ਹੁਕਮੀ ਹੁਕਮ ਚਲਾਏ ਰਾਹ ਨਾਨਕ ਵਿਖਸੈ ਵੇ ਪ੍ਰਵਾਹ ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚ ਨਾਏ ਭਾਖਿਆ ਭਾਉ ਅਪਾਰ ਆਖੈ ਮੰਗੈ ਦੇਹ ਦੇ ਦਾਤ ਕਰੇ ਦਾਤਾਰ ਫੇਰ ਕੇ ਅੱਗੇ ਰੱਖੀ ਐ ਜਿਤ ਦੁਸੈ ਦਰਬਾਰ ਮੁਹਾਉ ਕੇ ਬੋਲਣ ਬੋਲੀ ਐ ਜਿਤ ਸੁਣ ਤਰੇ ਪਿਆਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਸੱਚ ਨਾ ਵਡਿਆਈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਮੀ ਆਵੈ ਕੱਪੜਾ ਨਦਰੀ ਮੋਖ ਦਵਾਰ ਨਾਨਕ ਏਵੈ ਜਾਣੀਐ ਸਭ ਆਪੇ ਸਚਿਆਰ ਥਾਪਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਕੀਤਾ ਨਾ ਹੋਏ ਆਪੇ ਆਪ ਨਿਰੰਜਨ ਸੋਏ ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਪਾਇਆ ਮਾਨ ਨਾਨਕ ਗਾਵੀਐ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨ ਗਾਵੀਆ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰੱਖੀਐ ਭਾਉ ਦੁੱਖ ਪਰ ਹਰ ਸੁਖ ਕਰ ਲੈ ਜਾਏ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਵੇਦੰ ਗੁਰਮੁਖ ਰਹਿਆ ਸਮਾਈ ਗੁਰ ਈਸਰ ਗੁਰ ਗੋਰਖ ਬਰਮਾ ਗੁਰ ਪਾਰਵਤੀ ਮਾਈ ਜੇ ਹਉ ਜਾਣਾ ਆਖਾ ਨਾਹੀ ਕਹਿਣਾ ਕਥਨੋ ਨਾ ਜਾਈ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ ਸਭਨਾ ਜੀਆ ਕਾਏ ਕੁਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਤੀਰਥ ਨਹਾਵਾਂ ਜੇ ਤਿਸ ਭਾਵਾਂ ਵਿਣ ਭਾਣੇ ਕੇ ਨਹਾਏ ਕਰੀ ਜੇਤੀ ਸੇਠੋ ਪਾਈ ਵੇਖਾ ਵਿਣ ਕਰਮਾਂ ਕੇ ਮਿਲੈ ਲਈ ਮਤ ਵਿੱਚ ਰਤਨ ਜਵਾਹਰ ਮਾਣਿਕ ਜੇ ਇੱਕ ਗੁਰ ਕੀ ਸਿੱਖ ਸੁਣੀ ਗੁਰਾ ਇੱਕ ਦੇਹ ਬੁਝਾਈ
ਸਭਨਾ ਜੀਆਂ ਕਾ ਇਕ ਦਾਤਾ ਸੋ ਮੈਂ ਵਿਸਰ ਨਾ ਜਾਈ ਜੇ ਜੁਗ ਚਾਰੇ ਆਰ ਜਾ ਹੋਰ ਦਸੂਣੀ ਹੋਏ ਨਵਾਂ ਖੰਡਾ ਵਿੱਚ ਜਾਣੀਆਂ ਨਾਲ ਚਲੈ ਸਭ ਕੋਏ ਚੰਗਾ ਨਾਮ ਰਖਾਏ ਕਹਿ ਜਸ ਕੀਰਤ ਜਗ ਲੇ ਜੇ ਤਿਸ ਨਦਰ ਨਾ ਆਵਈ ਤਾਂ ਬਾਤ ਨਾ ਪੁੱਛੈ ਕੇ ਕੀਟਾ ਅੰਦਰ ਕੀਟ ਕਰ ਦੋਸੀ ਦੋਸਤ ਤਰੇ ਨਾਨਕ ਨਿਰਗੁਣੇ ਗੁਣ ਕਰੇ ਗੁਣਵੰਤਿਆਂ ਗੁਣ ਦੇ ਤਿਹਾ ਕੋਈ ਨਾ ਸੁਝਈ ਜੇ ਤਿਸ ਗੁਣ ਕੋਏ ਕਰੇ ਸੁਣਿਆ ਸਿੱਧ ਪੀਰ ਸੁਰਨਾਥ ਸੁਣਿਆ ਧਰਤ ਤਵਲ ਆਕਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੀਪ ਲੋ ਪਾਤਾਲ ਸੁਣਿਆ ਪੋਹੇ ਨਾ ਸੁਕੈ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਈਸ਼ਵਰ ਵਰਮਾ ਇੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਮੁਖਸਾ ਲਾਹਣ ਮੰਦੋ ਸੁਣਿਆ ਜੋਗ ਜੁਗਤ ਤਨ ਭੇਦ ਸੁਣਿਆ ਸਾਸਤ ਸਿਮਰਤ ਵੇਦ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੂਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਗਿਆਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਅਠ ਸੜਕਾ ਇਸਨਾਨ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਪੜ ਪੜ ਭਾਵ ਹੈ ਮਾਨ ਸੁਣਿਆ ਲਾਗੈ ਸਹਿਜ ਧਿਆਨ ਹੋ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਸੁਣਿਆ ਸਰਾ ਗੁਣਾ ਕੇ ਗਾਹ ਸੁਣਿਆ ਸੇਖ ਪੀਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸੁਣਿਆ ਅੰਧੇ ਪਾਵੈ ਰਾਹ ਸੁਣਿਆ ਹਾਥ ਹੋਵੈ ਅਸਗਾਹ ਨਾਨਕ ਭਗਤਾਂ ਸਦਾ ਵਿਗਾਸ ਹੋ ਸੁਣਿਆ ਦੁਖ ਪਾਪ ਕਾ ਨਾਸ ਮੰਨੇ ਕੀ ਗਤ ਕਹੀ ਨਾ ਜਾਏ ਜੇ ਕੋ ਕਹੇ ਪਿੱਛੇ ਪਛਤਾਏ ਕਾਗਦ ਕਲਮ ਲਿਖਣ ਹਾਰ ਮੰਨੇ ਕਾ ਬਹਿ ਕਰਨ ਵਿਚਾਰ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣੈ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਸੁਰਤ ਹੋਵੈ ਮਨ ਬੁੱਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਸਗਲ ਭੁਣ ਕੀ ਸੁਧ ਹੈ ਮੰਨੈ ਮੋਹ ਚੋਟਾ ਨਾ ਖਾਏ ਮੰਨੈ ਜਮ ਕੈ ਸਾਥ ਨਾ ਜਾਏ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਮਾਰਗ ਠਾਕ ਨਾ ਪਾਏ ਮੰਨੈ ਪਤਸਿਓ ਪ੍ਰਗਟ ਜਾਏ ਮੰਨੈ ਮਗ ਨਾ ਚੱਲੈ ਪੰਥ ਮੰਨੈ ਧਰਮ ਸੇ ਤੀ ਸੰਬੰਧ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਮੰਨੈ ਪਾਵ ਹੈ ਮੋਖ ਦੁਆਰ ਮੰਨੈ ਪਰਵਾਰ ਹੈ ਸਾਧਾਰ ਮੰਨੈ ਤਰੈ ਤਾਰੇ ਗੁਰਸਿੱਖ ਮੰਨੈ ਨਾਨਕ ਭਵੈ ਨਾ ਭਿੱਖ ਐਸਾ ਨਾਮ ਨਿਰੰਜਨ ਹੋਏ ਜੇ ਕੋ ਮਨ ਜਾਣਾ ਮਨ ਕੋਏ ਪੰਜ ਪ੍ਰਮਾਣ ਪੰਜ ਪ੍ਰਧਾਨ ਪੰਚੇ ਪਾਵ ਹੈ ਦਰਗਹਿ ਮਾਨ ਪੰਚੇ ਸੋਹੈ ਦਰ ਰਾਜਾਨ ਪੰਚਾਂ ਕਾ ਗੁਰ ਏਕ ਧਿਆਨ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਕਰੈ ਵਿਚਾਰ ਕਰਤੇ ਕਹਿ ਕਰਨੈ ਨਾਹੀ ਸੁਮਾਰ ਧੌਲ ਧਰਮ ਦਿਆ ਕਾ ਪੂਤ ਸੰਤੋਖ ਤਾਪ ਰੱਖਿਆ ਜਿਨ ਸੂਤ ਜੇ ਕੋ ਬੁੱਝੈ ਹੋਵੈ ਸਚਿਆਰ ਧਵਲੈ ਉੱਪਰ ਕੇਤਾ ਭਾਰ ਧਰਤੀ ਹੋਰ ਪ੍ਰੈ ਹੋਰ ਹੋਰ ਤਿਸ ਤੇ ਭਾਰਤ ਲੈ ਕਵਣ ਜੋਰ ਜੀ ਜਾਤ ਨੰਗਾ ਕੇ ਨਾਵ ਸਭਨਾ ਲਿਖਿਆ ਬੁੜੀ ਕਲਾਮ ਇਹੋ ਲੇਖਾ ਲਿਖ ਜਾਣਾ ਕੋਹੇ ਲੇਖਾ ਲਿਖਿਆ ਕੇਤਾ ਹੋਏ ਕੇਤਾ ਤਾਣ ਸਵਾਲਿਆ ਰੂਪ ਕੇਤੀ ਦਾਤ ਜਾਣਾ ਕੌਣ ਕੂਤ ਕੀਤਾ ਪਸਾਓ ਏਕੋ ਕਵਾਓ ਤਿਸ ਤੇ ਹੋਏ ਲੱਖ ਦਰੀ ਆਓ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਜਪ ਅਸੰਖ ਭਾਉ ਅਸੰਖ ਪੂਜਾ ਅਸੰਖ ਤਪਤਾਓ ਅਸੰਖ ਗ੍ਰੰਥ ਮੁੱਖ ਵੇਦ ਪਾਠ ਅਸੰਖ ਜੋਗ ਮਨ ਰਹਿ ਉਦਾਸ ਅਸੰਖ ਭਗਤ ਗੁਣ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਅਸੰਖ ਸਤੀ ਅਸੰਖ ਦਾਤਾਰ ਅਸੰਖ ਸੂਰਮਹ ਭਗਸਾਰ ਅਸੰਖ ਮੌਨ ਲੇ ਵਿਲਾਏ ਤਾਰ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਮੂਰਖ ਅੰਧ ਘੋਰ ਅਸੰਖ ਚੋਰ ਹਰਾਮ ਖੋਰ ਅਸੰਖ ਅਮਰ ਕਰ ਜਾਹੇ ਜੋਰ ਅਸੰਖ ਗਲ ਵੱਢ ਹੱਤਿਆ ਕਮਾਹੇ ਅਸੰਖ ਪਾਪੀ ਪਾਪ ਕਰ ਜਾਹੇ ਅਸੰਖ ਕੂੜਿਆਰ ਕੂੜੇ ਫਿਰਾਹੇ ਅਸੰਖ ਮਲੇਛ ਮਲ ਭਖ ਖਾਹੇ ਅਸੰਖ ਨਿੰਦਕ ਸਿਰ ਕਰੈ ਭਾਰ ਨਾਨਕ ਨੀਚ ਕਹਿ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵੈ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੇਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਨਿਰੰਕਾਰ ਅਸੰਖ ਨਾਵ ਅਸੰਖ ਥਾਵ ਅਗੰਮ ਅਗੰਮ ਅਸੰਖ ਲੋ ਅਸੰਖ ਕਹਿ ਸਿਰ ਭਾਰ ਹੋਏ ਅਖਰੀ ਨਾਮ ਅਖਰੀ ਸਾਲਾਹ ਅਖਰੀ ਗਿਆਨ ਗੀਤ ਗੁਣ ਗਾਹ ਅਖਰੀ ਲਿਖਣ ਬੋਲਣ ਬਾਣ ਅਖਰਾ ਸਿਰ ਸੰਜੋਗ ਵਖਾਣ ਜਿਨ ਇਹ ਲਿਖੇ ਤਿਸ ਸਿਰ ਨਾਹੇ ਜੇ ਫਰਮਾਏ ਤਿਵ ਤੇ ਪਾਹੇ ਜੇ ਤਾਂ ਕੀਤਾ ਤੇ ਤਾਂ ਨਾ ਹੋ ਵਿਣ ਨਾ ਵੈ ਨਾ ਹੀ ਕੋ ਥਾਉ ਕੁਦਰਤ ਕਵਣ ਕਹਾ ਵਿਚਾਰ ਵਾਰਿਆ ਨਾ ਜਾਵਾ ਏਕ ਵਾਰ ਜੋ ਤੁਧ ਭਾਵੈ ਸਾਈ ਭਲੀਕਾਰ ਤੂੰ ਸਦਾ ਸਲਾਮ ਨਿਰੰਕਾਰ।
ਭਰੀਆ ਹੱਥ ਪੈਰ ਤਨ ਦੇਹ, ਪਾਣੀ ਧੋਤੈ ਉਤਰੋ ਸੋਖੇ ਹੈ, ਮੂਤ ਪਲੀਤੀ ਕੱਪੜ ਹੋਏ, ਦੇ ਸਾਬੂਣ ਲਈਐ ਉਹ ਧੋਏ, ਭਰੀਆ ਮਤ ਪਾਪਾਂ ਕਾ ਸੰਗ, ਉਹ ਧੋਪੈ ਨਾਵੈ ਕੈ ਰੰਗੇ, ਪੁੰਨੀ ਪਾਪੀ ਆਖਣ ਨਾਹ, ਕਰ ਕਰ ਕਰਨਾ ਲਿਖ ਲੈ ਜਾਹੋ, ਆਪੇ ਬੀਜ ਆਪੇ ਹੀ ਖਾਹੋ, ਨਾਨਕ ਹੁਕਮੀ ਆਵੋ ਜਾਹੋ, ਤੀਰਥ ਤਪ ਦਇਆ ਦਤ ਦਾਨੋ, ਜੇ ਕੋ ਪਾਵੈ ਤਿਲ ਕਾ ਮਾਨੋ, ਸੁਣਿਆ ਮੰਨਿਆ ਮਨ ਕੀਤਾ ਪਾਉ, ਅੰਤਰਗਤ ਤੀਰਥ ਮਲ ਨਹਾਉ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ ਮੈਂ ਨਾ ਹੀ ਕੋਏ, ਵਿਣ ਗੁਣ ਕੀਤੇ ਭਗਤ ਨਾ ਹੋਏ, ਸਵਸਥ ਆਥ ਬਾਣੀ ਬਰਮਾਓ, ਸਤ ਸੁਹਾਣ ਸਦਾ ਮਨ ਚਾਓ, ਕਵਣ ਸੋ ਵੇਲਾ ਵਕਤ ਕਵਣ, ਕਵਣ ਥਿੱਤੇ ਕਵਣ ਵਾਰੋ, ਕਵਣ ਸੇ ਰੁੱਤੀ ਮਾਹੋ, ਕਵਣ ਜਿਤ ਹੋਆ ਆਕਾਰੋ, ਵੇਲ ਨਾ ਪਾਈਆ ਪੰਡਤੀ, ਜੇ ਹੋਵੈ ਲੇਖ ਪੁਰਾਣ, ਵਕਤ ਨਾ ਪਾਇਓ ਕਾਦੀਆਂ, ਜੇ ਲਿਖਣ ਲੇਖ ਕੁਰਾਣ, ਥਿਤ ਵਾਰ ਨਾ ਯੋਗੀ ਜਾਣੈ, ਰੁੱਤ ਮਾਹੋ ਨਾ ਕੋਈ, ਜਾ ਕਰਤਾ ਸੇਠੀ ਕਉ ਸਾਜੇ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਸੋਈ, ਕਿਵ ਕਰ ਆਖਾਂ ਕਿਵ ਸਲਾਹੀ, ਕਿਉ ਵਰਨੀ ਕਿਵ ਜਾਣਾ, ਨਾਨਕ ਆਖਣ ਸਭ ਕੋ ਆਖੈ, ਇੱਕ ਦੂ ਇੱਕ ਸਿਆਣਾ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਵੱਡੀ ਨਾਈ, ਕੀਤਾ ਜਾ ਕਾ ਹੋਵੈ, ਨਾਨਕ ਜੇ ਕੋ ਆਪ ਪਉ ਜਾਣੈ, ਅੱਗੇ ਗਿਆ ਨਾ ਸੋਹੈ, ਪਾਤਾਲਾਂ ਪਾਤਾਲ ਲੱਖ, ਆਗਾਸ ਆਇਆ ਆਗਾਸ, ਓੜ ਕੋੜ ਭਾਲ ਥੱਕੇ, ਵੇਦ ਕਹਿਣ ਇੱਕ ਵਾਤ, ਸਹਸ ਅਠਾਰਹ ਕਹਿਣ ਕਿਤੇਬਾ, ਅਸਲੂ ਇੱਕ ਧਾਤ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ, ਲੇਖਾ ਹੋਏ ਵਿਨਾਸ਼, ਨਾਨਕ ਵੱਡਾ ਆਖੀਐ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪ, ਸਾਲਾਹੀ ਸਾਲਾਹੀ ਇਤੀ ਸੁਰਤ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਨਦੀਆਂ ਤੈ ਵਾਹ ਪਵੈ ਸਮੁੰਦ ਨਾ ਜਾਣੀਆਂ ਹੈ, ਸਮੁੰਦ ਸਾਹ ਸੁਲਤਾਨ, ਗ੍ਰਹਿ ਸੇਤੀ ਮਾਲ ਧਨ, ਕੀੜੀ ਤੁਲ ਨਾ ਹੋਵਨੀ, ਜੇ ਤਿਸ ਮਨੋ ਨਾ ਵਿਸਰੈ, ਅੰਤ ਨਾ ਸਿਫਤੀ ਕਹਿਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਕਰਨਾ ਦੇਣ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਵੇਖਣ ਸੁਣਨ ਨਾ ਅੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕਿਹਾ ਮਨ ਮੰਤ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਕੀਤਾ ਆਕਾਰ, ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਪੈ ਪਾਰਾਵਾਰ, ਅੰਤ ਕਾਰਨ ਕੇਤੇ ਬਿਲਲਾਹੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਅੰਤ ਨਾ ਪਾਏ ਜਾਹੇ, ਇਹੋ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਣੈ ਕੋਏ, ਬਹੁਤਾ ਕਹੀਐ ਬਹੁਤਾ ਹੋਏ, ਵੱਡਾ ਸਾਹਿਬ ਉੱਚਾ ਥਾਓ, ਉੱਚੇ ਉੱਪਰ ਉੱਚਾ ਨਾਓ, ਇਹ ਵੜ ਉੱਚਾ ਹੋਵੈ ਕੋਏ, ਤਿਸ ਉੱਚੇ ਕਹੋ ਜਾਣੈ ਸੋਏ, ਜੇ ਵੜ ਆਪ ਜਾਣੈ ਆਪੇ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਕਰਮੀ ਦਾਤੇ, ਬਹੁਤਾ ਕਰਮ ਲਿਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਵੱਡਾ ਦਾਤਾ ਤੇਲ ਨਾ ਤਮਾਏ, ਕੇਤੇ ਮੰਗੈ ਜੋਗ ਦਾ ਪਾਰ, ਕੇਤਿਆ ਗਣਤ ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਰ, ਕੇਤੇ ਖਪ ਟੁੱਟੈ ਬੇਕਾਰ, ਕੇਤੇ ਲੈ ਲੈ ਮੁੱਕਰ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਮੂਰਖ ਖਾਹੀ ਖਾਹੇ, ਕੇਤਿਆ ਦੁਖ ਭੂਖ ਸਦਮਾਰ, ਇਹ ਪੇ ਦਾਤ ਤੇਰੀ ਦਾਤਾਰ, ਬੰਦ ਖਲਾਸੀ ਭਾਣੈ ਹੋਏ, ਹੋਰ ਆਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਖਾਏ ਕੋ ਆਖਣ ਪਾਏ, ਉਹ ਜਾਣੈ ਜੇਤੀਆਂ ਮੋਹੇ ਖਾਏ, ਆਪੇ ਜਾਣੈ ਆਪੇ ਦੇਹ, ਆਖੈ ਸੇ ਪੇ ਕੇਈ ਕੇ, ਜਿਸ ਨੋ ਬਖਸੇ ਸਿਫਤ ਸਾਲਾਹ, ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਗੁਣ ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਵਾਪਾਰੀਏ ਅਮੁੱਲ ਭੰਡਾਰ, ਅਮੁੱਲ ਆਵਹਿ ਮੁੱਲ ਲੈ ਜਾਹ, ਅਮੁੱਲ ਪਾਏ ਮੁੱਲ ਅਸਮਾਹੇ, ਅਮੁੱਲ ਧਰਮ ਮੁੱਲ ਦੀਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਤੁਲ ਅਮੁੱਲ ਪ੍ਰਵਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਬਖਸ਼ੀਸ ਮੁੱਲ ਨੀਸਾਣ, ਅਮੁੱਲ ਕਰਮ ਅਮੁੱਲ ਫੁਰਮਾਣ, ਅਮੁੱਲੋ ਅਮੁੱਲ ਆਖਿਆ ਨਾ ਜਾਏ, ਆਖ ਆਖ ਰਹੇ ਲਿਵ ਲਾਏ, ਆਖੈ ਵੇਦ ਪਾਠ ਪੁਰਾਣ, ਆਖੈ ਪੜ੍ਹੇ ਕਰਹਿ ਵਖਿਆਣ, ਆਖੈ ਬਰਮੇ ਆਖੈ ਇੰਦ, ਆਖੈ ਗੋਪੀ ਤੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਆਖੈ ਈਸ਼ਰ ਆਖੈ ਸਿੱਧ, ਆਖੈ ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਬੁੱਧ, ਆਖੈ ਦਾਨਵ ਆਖੈ ਦੇਵ, ਆਖੈ ਸੁਰ ਨਰ ਮੁਨ ਜਨ ਸੇਵ, ਕੇਤੇ ਆਖੈ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕਹਿ ਕਹਿ ਉਠ ਉਠ ਜਾਹੇ, ਕੇਤੇ ਕੀਤੇ ਹੋਰ ਕਰੇਹ, ਤਾਖ ਨਾ ਸਕੈ ਕੇਈ ਕੇ, ਜੇਵੜ ਪਾਵੈ ਤੇਵੜ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਾਣੈ ਸੱਚਾ ਸੋਏ, ਜੇ ਕੋ ਆਖੈ ਬੋਲ ਵਿਗਾੜ, ਤਾਂ ਲਿਖੀਐ ਸਿਰ ਗਾ ਵਾਰਾ ਗਾ ਵਾਰ, ਸੋ ਦਾਰ ਕਿਹਾ ਸੋ ਘਰ ਕਿਹਾ, ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲੇ, ਵਾਜੇ ਨਾਦਾਂ ਨੇਕ ਅਸੰਖਾ, ਕੇਤੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਕੇਤੇ ਰਾਗ ਭਰੀ ਸਿਉ ਕਈਨ, ਕੇਤੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰੇ, ਗਾਵੈ ਤੋਨੋ ਪੌਣ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤਰ, ਗਾਵੈ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰੇ, ਗਾਵੈ ਚਿੱਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਹੈ, ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰੇ,
ਗਾਵੈ ਈਸ਼ਰ ਬਰਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਨ ਸਦਾ ਸਵਾਰੇ ਗਾਵੈ ਇੰਦੇ ਦਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਵਨ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰੇ ਗਾਵਨ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਵੈ ਵੀਰ ਕਰਾਰੇ ਗਾਵਨ ਪੰਡਿਤ ਪੜ੍ਹਨ ਰਖੀਸਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗਾ ਮਛ ਪਿਆਲੇ ਗਾਵਨ ਰਤਨੋ ਪਾਏ ਤੇਰੇ ਅੜਸੜ ਤੀਰਥ ਨਾਲੇ ਗਾਵੈ ਜੋਧ ਮਹਾਂ ਬਲਸੂਰਾ ਗਾਵੈ ਖਾਣੀ ਚਾਰੇ ਗਾਵੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਧਾਰੇ ਸੇਈ ਤੁਧਨੋ ਗਾਵੈ ਜੋਤ ਪਾਵਨ ਰਤੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਰਸਾਲੇ ਹੋਰ ਕੇਤੇ ਗਾਵਨ ਸੇ ਮੈਂ ਚਿੱਤ ਨ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਜਾਇ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨੋ ਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਾ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜਿਵ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਪਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਹੁਕਮ ਨਾ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਸਾਹਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰੁਜਾਈ ਮੁੰਦਾ ਸੰਤੋਖ ਸਰਮਪਦ ਝੋਲੀ ਧਿਆਨ ਕੀ ਕਰੈ ਵਿਭੂਤ ਚਿੰਤਾ ਕਾਲ ਕੁਆਰੀ ਕਾਇਆ ਜੁਗਤ ਡੰਡਾ ਪ੍ਰਤੀਤ ਆਈ ਪੰਥੀ ਸਗਲ ਜਮਾਤੀ ਮਨ ਜੀਤੈ ਜਗ ਜੀਤ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਭੁਗਤ ਗਿਆਨ ਦਇਆ ਭੰਡਾਰਨ ਘਟ ਘਟ ਵਾਜੈ ਨਾਦ ਆਪ ਨਾਥ ਨਾਥੀ ਸਭ ਜਾ ਕੀ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਅਵਰਾ ਸਾਧ ਸੰਜੋਗ ਵਿਜੋਗ ਦੋਇ ਕਾਰ ਚਲਾਵੈ ਲੇਖੇ ਆਵੈ ਭਾਗ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਏਕਾ ਮਾਈ ਜੁਗਤ ਵਿਆਈ ਤਿੰਨ ਚੇਲੇ ਪ੍ਰਵਾਣ ਇੱਕ ਸੰਸਾਰੀ ਇੱਕ ਭੰਡਾਰੀ ਇੱਕ ਲਾਏ ਦੀ ਬਾਣ ਜਿਵਤ ਸੁਭਾਵੈ ਤਿਵੈ ਚਲਾਵੈ ਜਿਵ ਹੋਵੈ ਫੁਰਮਾਣ ਉਹ ਵੇਖੈ ਉਹਨਾਂ ਨਦਰ ਨ ਆਵੈ ਬਹੁਤਾ ਇਹੋ ਵਿਡਾਣ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਆਸਣ ਲੋਏ ਲੋਏ ਭੰਡਾਰ ਜੋ ਕਿਛ ਪਾਇਆ ਸੋ ਏਕਾ ਵਾਰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸਿਰਜਣਹਾਰ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਕੀ ਸਾਚੀ ਕਾਰ ਆਦੇਸ਼ ਤਿਸੈ ਆਦੇਸ਼ ਆਦ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦ ਅਨਾਹਤ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਵੇਸ਼ ਇੱਕ ਦੂਜੀ ਬਹੁ ਲੱਖ ਹੋਹੈ ਲੱਖ ਹੋਵੈ ਲੱਖ ਵੀਸ ਲੱਖ ਲੱਖ ਗੇੜਾ ਆਖੀਐ ਏਕ ਨਾਮ ਜਗਦੀਸ਼ ਇਹ ਤੁਰਾਹੇ ਪਤ ਪਵੜੀਆ ਚੜੀਆ ਹੋਏ ਕੀਸ ਸੁਣ ਗੱਲਾਂ ਆਕਾਸ ਕੀ ਕੀਟਾ ਆਈ ਰੀਸ ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਪਾਈ ਐ ਕੂੜੀ ਕੂੜੈ ਠੀਸ ਆਖਣ ਜੋਰ ਚੁੱਪੈ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਮੰਗਣ ਦੇਣ ਨਾ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੀਵਨ ਮਰਨ ਨਹਿ ਜੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਰਾਜਮਾਲ ਮਨ ਸੋਰ ਜੋਰ ਨਾ ਸੁਰਤੀ ਗਿਆਨ ਵਿਚਾਰ ਜੋਰ ਨਾ ਜੁਗਤੀ ਛੁਟੈ ਸੰਸਾਰ ਜਿਸ ਹੱਥ ਜੋਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਸੋਏ ਨਾਨਕ ਉੱਤਮ ਨੀਚ ਨਾ ਕੋਏ ਰਾਤੀ ਰੁੱਤੀ ਥਿੱਤੀ ਵਾਰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਅਗਨੀ ਪਾਤਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਧਰਤੀ ਥਾਪ ਰੱਖੀ ਧਰਮਸਾਲ ਤਿਸ ਵਿੱਚ ਜੀ ਜੁਗਤ ਕੇ ਰੰਗ ਤਿਨਕੇ ਨਾਮ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤ ਕਰਮੀ ਕਰਮੀ ਹੋਏ ਵਿਚਾਰ ਸੱਚਾ ਆਪ ਸੱਚਾ ਦਰਬਾਰ ਤਿੱਥੈ ਸੋਹਣ ਪੰਚ ਪਰਵਾਣ ਨਦਰੀ ਕਰਮ ਪਵੈ ਨੀਸਾਣ ਕੱਚ ਪਕਾਈ ਉਥੈ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਗਇਆ ਜਾ ਪੈ ਜਾਏ ਧਰਮ ਖੰਡ ਕਾ ਇਹੋ ਧਰਮ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਕਾ ਆਖੋ ਕਰਮ ਕੇਤੇ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਵੈ ਸੰਤਰ ਕੇਤੇ ਕਾਨ ਮਹੇਸ਼ ਕੇਤੇ ਬਰਮੇ ਘਾੜਤ ਕੜੀਐ ਰੂਪ ਰੰਗ ਕੇ ਵੇਸ ਕੇਤੀਆ ਕਰਮ ਭੂਮੀ ਮੇਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਧੂਪ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਇੰਦ ਚੰਦ ਸੂਰ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਮੰਡਲ ਦੇਸ ਕੇਤੇ ਸਿੱਧ ਬੁੱਧ ਨਾਥ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਦੇਵੀ ਵੇਸ ਕੇਤੇ ਦੇਵ ਦਾਨਵ ਮੁਨ ਕੇਤੇ ਕੇਤੇ ਰਤਨ ਸਮੁੰਦ ਕੇਤੀਆ ਖਾਣੀ ਕੇਤੀਆ ਬਾਣੀ ਕੇਤੇ ਪਾਤ ਨਰਿੰਦ ਕੇਤੀਆ ਸੁਰਤੀ ਸੇਵਕ ਕੇਤੇ ਨਾਨਕ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ ਗਿਆਨ ਖੰਡ ਮਹਿ ਗਿਆਨ ਪ੍ਰਚੰਡ ਤਿੱਥੈ ਨਾਦ ਵਿਨੋਦ ਕੋਟ ਆਨੰਦ ਸਰਮ ਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਰੂਪ ਤਿੱਥੈ ਘਾੜਤ ਘੜੀਐ ਬਹੁਤ ਅਨੂਪ ਤਾਕੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕਥੀਆਂ ਨਾ ਜਾਹੇ ਜੇ ਕੋ ਕਹਿ ਪਿਛੈ ਪਛਤਾਏ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਤ ਮਤ ਮਨ ਬੁੱਧ ਤਿੱਥੈ ਘੜੀਐ ਸੁਰਾਂ ਸਦਾ ਕੀ ਸੁਧ
ਕਰਮਖੰਡ ਕੀ ਬਾਣੀ ਜੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ, ਤਿੱਥੈ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰ, ਤਿਨ ਮੈਂ ਰਾਮ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਤਿੱਥੈ ਸੀਤੋ ਸੀਤਾ ਮੈਂ ਮਮਾਹੇ, ਤਾ ਕੇ ਰੂਪ ਨਾ ਕਥਨੇ ਜਾਹੇ, ਨਾ ਓਹੇ ਮਰਹਿ ਨਾ ਠਾਗੇ ਜਾਹੇ, ਜਿਨ ਕੈ ਰਾਮ ਵਸੈ ਮਨ ਮਾਹੇ, ਤਿੱਥੈ ਭਗਤ ਵਸੈ ਕੇ ਲੋ, ਕਰੈ ਆਨੰਦ ਸੱਚਾ ਮਨ ਸੋਏ, ਸੱਚ ਖੰਡ ਵਸੈ ਨਿਰੰਕਾਰ, ਕਰ ਕਰ ਵੇਖੈ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ, ਤਿੱਥੈ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਵਰ ਭੰਡ, ਜੇ ਕੋ ਕਥੈ ਤਾਂ ਅੰਤ ਨਾ ਅੰਤ, ਤਿੱਥੈ ਲੋ ਅਲੋ ਆਕਾਰ, ਜਿਵ ਜਿਵ ਹੁਕਮ ਤਿਵੈ ਤਿਵਕਾਰ, ਵੇਖੈ ਵਿਗਸੈ ਕਰ ਵਿਚਾਰ, ਨਾਨਕ ਕਥਨਾ ਕਰੜਾ ਸਾਰ, ਜਾਤ ਪਹਾਰਾ ਧੀਰਜ ਸੁਨਿਆਰ, ਅਹਰਣ ਮਤ ਵੇਦ ਹਥਿਆਰ, ਪਾਉ ਖੱਲਾ ਅਗਨ ਤਪਤਾਓ, ਭਾਂਡਾ ਪਾਉ ਅੰਮ੍ਰਿਤੋ ਤਿਤਾਲ, ਘੜੀਆ ਸ਼ਬਦ ਸੱਚੀ ਟਕਸਾਲ, ਜਿਨ ਕਉ ਨਦਰ ਕਰਮ ਤਿਨ ਕਾਰ, ਨਾਨਕ ਨਦਰੀ ਨਦਰ ਨਿਹਾਲ। ਸਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ, ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ, ਖੇਲੈ ਸਕਲ ਜਗਤ, ਚੰਗੇ ਆਈਆ ਬੁਰੇ ਆਈਆ, ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ, ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ, ਕੇ ਨੇੜੈ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੇਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਜਿਸ ਮੇਰਵਾ, ਤਾ ਕਾਰਜ ਆਵੇ ਰਾਸ, ਮਿਹਰ ਕਰੇ ਜਿਸ ਮੇਰਵਾ, ਤਾ ਕਾਰਜ ਆਵੇ ਰਾਸ, ਸੁਖ ਦਾਤਾ ਪੈ ਪੰਜ ਨੂੰ, ਸੁਖਦਾਤਾ ਪੈ ਪੰਜ ਨੋ,
ਮਨ ਮੇਰੇ ਮਨ ਮੇਰੇ ਸੁਖ ਸਹਿਜ ਸੇਤੀ ਜਪਨਾ ਆਠ ਪੈਰ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਏ ਤੂੰ ਗੁਣ ਗੋਇੰਦ ਨਿਤ ਗਾਓ ਆਠ ਪੈਰ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਏ ਤੂੰ ਆਠ ਪੈਰ ਪ੍ਰਭ ਧਿਆਏ ਸੁਖਦਾਤਾ
ਕਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ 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 ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਤਾਦਰ ਸੁਣੀ ਪੁਕਾਰ, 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 ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਤਾਦਰ ਸੁਣੀ ਪੁਕਾਰ, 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 ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਬੀਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ,
ਮੇਘਨੁ ਫੁਰਮਾਨ ਹੁਆ ਵਰਸੋ ਕਿਰਪਾ ਥਾ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਮੇਰੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਾ ਆਗਮਨ ਪੁਰਬ, ਅਵਤਾਰ ਪੁਰਬ, ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਤੋ ਹਮਾਰਾ ਫਰਜ਼ ਬਣਤਾ ਹੈ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕੋ ਕੁਛ ਗਿਫਟ ਦੇ, ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਬਣਤਾ ਹੈ ਕਿ ਨਹੀਂ ਬਣਤਾ? ਸਾਰੇ ਬੋਲੀਏ। ਔਰ ਕਿਆ ਗਿਫਟ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ?
जो सामने वाले को पसंद हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गिफ्ट वही देता है इंसान, पता करता है कि इसे क्या पसंद है, फिर वो गिफ्ट देता है ताकि वो खुश हो। आज का इतना विशेष दिन, इतना विशेष दिन, और दास ने शब्द ही बोली है जो गुरु नानक पाशाह हमसे मांग रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी के 1430 अंग हैं। गुरु नानक पाशाह ने केवल दिया ही दिया है, एक बार एक चीज मांगी है गुरु नानक पाशाह ने हमसे, वो गिफ्ट आज हम उन्हें दे दें। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक चीज मांगी है। बाबा नंद सिंह जी के वचन, गुरुपुरब मनाया उनका सफल, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक तो कर रहे हैं, धन गुरु नानक कहना उनका सफल। गुरु को मानने से गुरु की मानना हजार गुना ज्यादा जरूरी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम गुरु को तो मानते हैं, आज गुरु की भी मान लें। मुझे पता है गुरु नानक की बहुत कृपा है, लगभग सब संगत का अमृत वेला बना हुआ है, पर ऐसे कई लोग हैं जो चालिए में कृप केवल उठते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ऐसे कई हैं, 30-40% लोग ऐसे होते केवल चाली में उठते, चालिया खत्म सो जाते हैं। उनसे दास बेनती करता है कि आप भी गिफ्ट दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशाह ने 1430 अंगों में केवल एक चीज मांगी है, एक चीज, कि मुझे अमृत वेला दे दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी तो वचन करते थे, अकीर्त घन है वो, दिन के 24 घंटे होते हैं, 24 घंटों के 8 पहरों में डिवाइड किया गया है, 4 पहर दिन के, 4 पहर रात के। सुबह 6 से 9 पहला पहर, 9 से 12 दूसरा पहर दिन का पहर, 3 से 6, 6 से 12 समझ में आ रही बात। सुबह 6 से लेकर शाम को 6 बजे तक 4 पहर हो गए, ये दिन के हो गए, शाम को 6 से सुबह 6 बजे तक दिन के 4 पहर, रात के 4 पहर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी वचन करते थे जो रात का चौथा पहर है 3 से 6, ये 13 नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। जो रात का चौथा पहर है 3 से 6, ये गुरु नानक का है, तू वादा करके आया है। जब माता के गर्भ में उल्टा लटका था ना, तो इन्हें वादा किया था पाछा ये मनुष्य देही मिलेगी, मैं ये समा रात का चौथा पैर तेरे लेखे लगाऊंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और अगर हम देखिए 24 घंटे में से केवल 3 घंटे मांगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 8 पहर में से केवल 1 पहर मांगा है गुरु नानक पातशाह ने। 7 पहर खा लो, पी लो, नहा लो, सो लो, खेल लो, हंस लो, जो मर्जी कर लो, 1 पहर मांगा है। पर बाबा नंद सिंह जी के वचन कितने करड़े हैं, ध्यान से सुनना, कि अगर इस 1 पहर में भी हम खा रहे हैं, सो रहे हैं, कोई भी काम कर रहे हैं जो 7 पहर में करते हैं, इस 1 पहर में, तो कहते थे लेखे से नहीं छूटेगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। लिखा देना पड़ेगा इस पहर का, तो अकीर्त घनों की गिनती में आ जाएगा। अकीर्त घन जो किसी का किया हुआ भूल जाते हैं। गुरु नानक पाशाह ने हमें मनुष्य देही दी, हमने वादा किया कि चौथा पहर सोएंगे नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सारे बोलिए धन गुरु नानक। 3 से 6 का समय गुरु नानक को दे दो आज, जितने भी सुन रहे हैं सारी दुनिया में, आज ये गिफ्ट दे दो गुरु नानक पाशाह को, पाशाह आज के बाद मैंने 3 से 6 सोना छोड़ा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तेरे लिए ये गिफ्ट दे दो, फिर वो रिटर्न गिफ्ट देगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। शब्द क्या है, बबीहा अमृत वेले बोलिया तां दर सुनी पुकार। हम अक्सर कहते हैं गुरु हमारी फरियाद नहीं सुनता, अरदास नहीं सुनता, पुकार नहीं सुनता।
बाबा नानसेन जी कहते तो समय पर पुकारता नहीं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पातशाह कहते हैं वाणी में तो समय से पुकारता नहीं, उसके सुनने का समय है, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। सरकारी ऑफिस खुला हो उनका एक समय है, बंद हो जाए उसके बाद हम वहां जाके बाहर खड़े और कहे कि वो मिलता नहीं ऑफिसर, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। हम गलत है कि ऑफिसर गलत है? हम गलत है। गुरु नानक पातशाह कह रहे हैं कि अमृत वेले एक पक्षी भी पुकारते है बबीहा, उसकी भी फरियाद सुनी जाती है, तेरी क्यों नहीं सुनी जाएगी? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपनी फरियाद, अपनी अरदास, अपनी बेनती रख गुरु के आगे अमृत वेले, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अमृत वेले बोले आप बिहार, अमृत वेले बोले अमृत वेले बोले बिहार, अमृत वेले बोले अमृत वेले बोले आप बिहार, अमृत वेले बोलिया अमृत वेले बोलिया बीहा, अमृत वेले बोलिया। शर्त रख दी है, शर्त शर्त ता तभी तब जाकर वो पुकार सुनेगा, क्यों? अमृत वेले बोलिया ता दर सुनी पुकार, फिर क्या होता है? मेघ नु फुरमान हुआ, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा नानक सिंह जी इसके बड़े गहरे अर्थ समझाया करते थे, कहते थे जब कोई अकेला भी बैठ के बंदगी कर रहे हैं, अमृत वेले उठ रहे हैं, चाहे घर में उठ रहे हैं, चाहे गुरुद्वारे में उठ रहे हैं, हम अक्सर क्या मांगते हैं? कितनी बार प्रकरण आता है कि सच्चे साधु की, सच्चे संत की, पूर्ण महापुरुष की संगत बख्श, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा नानक सिंह जी के वचन, अगर तू संभालेगा अमृत वेला, पूर्ण संत, पूर्ण साधु, पूर्ण महापुरुष तुझे दर्शन देने खुद चल के आएंगे, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अपनी संगत बख्शेंगे, क्यों? मेघे नु फुरमान हुआ, जब कोई अमृत वेला संभालता है, पुकार करता है, पुकार पहुंचती कहा है? निरंकार के पास। निरंकार अपने संतों से कहता है जा वहां पे, मेघ कहा है महापुरुषों को, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। संत महापुरुष आते हैं, रास्ता बताते हैं, ऐसा कर ऐसा कर, सही रास्ते पर लेकर जाते हैं, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेघन फुरमान हुआ, वर्षों कृपादार, जाके उन पर कृपा कर, उन्हें सही रास्ता दिखा, प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। मेघन फुरमान हुआ, वर्षों कृपाधार, मेघन फुरमान पाता, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबीहा, अमृत वेले बोलिया साहेब साच ना साख्या पाओ अपार, आखे मंगे देख दे दात करे दाता, फेर के अग्गे रखिए जिस दिसे दरबार, जित दिसे दरबार, जित दिसे दरबार,
मोह के बोलन बोलिए जित सुन तरे प्यार। अमृत वेला सच ना वड़ियाई विचार। हर से बोलिए धन गुरु नानक। सुबह 6 बजे के बाद नाम जपता है, मुबारक है। 7 बजे जपता है, 8 बजे जपता है, 10 बजे से जपजी सब्जी का पाठ करता है, दोपहर को करता है, शाम को करता है, रात को करता है। चरणों की धूड़ है हम उसके, धन है वो जो दिन में भी नाम जपते हैं। जपना ही चाहिए, पर ये समा सबसे इम्पोर्टेंट कहा गया है। हर से बोलिए धन गुरु नानक। हर धर्म में इसकी प्रोड़ता है, इसकी प्रेफरेंस है। ये समय विशेष है नाम जपने के लिए। जो लोग कहते हैं मन नहीं जुड़ता, इस समय में मन अपने आप जुड़ने लग जाता है, बशर्ते हमारी बहुत सारी गलतियां हैं, एक एक गलती पर विचार करेंगे। हर से बोलिए धन गुरु नानक। जिनका मन नहीं जुड़ता, जिन्हें आलस आता है, जिन्हें नींद आती है अमृत वेले, उसके पीछे कारण है। हर से बोलिए धन गुरु नानक। सबसे पहले समझे अमृत वेला कितना जरूरी है। बाबा नंद सिंह जी के समय की घटना है। अमृत वेला सच नाओ बढ़िया विचार, करमी आवे कपड़ा नदरी मोख द्वार, नानक एवें जानिए सब आपे सचियार। हर से बोलिए धन गुरु नानक। नानक एवें जानिए सब आपे सचियार। सारे बोलिए सब आपे सचियार। सचियार सारी पौड़ी जो इस बार अर्थ हुए हैं, सचियार होने के लिए हुए हैं। हर से बोलिए धन गुरु नानक। कि सचियारा हुई है कि कूड़े टुटे पाल, हुक्म रजाई चलना नानक लिखिया नाल। सारी पौड़ी के अर्थ क्वेश्चन क्या था सिद्धों का, कि सचारा हुई है कि कूड़े तुटे पाल। गुरु नानक पाशा ने सवाल किया सिद्धों से कि सचारा हुई है। सारा खेल ही सचार होने का है कि सच्चे कैसे बने। यहाँ पे कितना आसान कर दिया है अमृत वेले ने। अमृत वेला सच नाओ बढ़िया विचार, करमी आवे कपड़ा नदरी मुख द्वार, नानक एवें जानिए सब आपे सचार। अगर तू अमृत वेला संभालेगा, सचार के रास्ते पर तू बढ़ चुका है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। एक दिन सचार की मंजिल तक पहुंचेगा, ये अमृत वेले का काम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये मेरे गुरु नानक पातशाह कह रहे हैं, अमृत वेला संभालो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। आज ये प्रकरण क्यों लिया दास ने इतने इंपॉर्टेंट दिन पर? आज गुरु नानक की वड़ियाई होनी चाहिए थी, केवल गुरु नानक की वड़ियाई। गुरु नानक की वड़ियाई के शब्द लेने थे, पर मैं नहीं ले रहा, ये ले रहा हूँ कि गुरु नानक की वड़ियाई करने से 1000 गुना ज्यादा जरूरी है गुरु नानक की बात मानना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक पूरे साल करते हैं। अमृत वेला संभालो, नहीं तो धन गुरु नानक किया हुआ सार्थक नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। या यूं कह ले, धन गुरु नानक कहा हुआ जपा हुआ सेवा सिमरन की उसकी ही सफल है जिसने संभाला है अमृत वेला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जितनी संगत सारे संसार में इस वक्त बैठी है, देख रही है लाइव, सबके चरणों में बेनती है, हाथ खड़े करके जकारा बुला के प्रण करो कि आज के बाद अमृत वेला नहीं छोड़ेंगे, इसकी पूरी कोशिश करेंगे। ये गिफ्ट दे दो गुरु नानक पातशाह को, उसके बदले रिटर्न गिफ्ट जो मर्जी मांग लो, वो तो सृष्टि का मालिक है, देने के लिए बैठा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये गिफ्ट दे दो गुरु नानक को, फिर बोलो पातशाह रिटर्न गिफ्ट दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। जो मन में आया आज मांग लेना गुरु नानक से, आज झोलियां भरती ही भरती हैं। अगर प्रण किया है ना मन में, अमृत वाला संभालेंगे, जो मन करे मांग लेना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। डिमांड नेक होनी चाहिए, नेक जिसमें किसी का बुरा ना हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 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 धन गुरु नानक।
अमृत वेले बोलिया बबीहा, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबीहा, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबीहा, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया कबीहा, अमृत वेले बोलिया। मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज अनंतपुर साहिब का किला छोड़ चुके हैं, परिवार से बिछोड़ा हो चुका है, जंगलों में रह रहे हैं, बहुत सारे सिख साथ में हो गए अब इकट्ठे, तंबुओं में वो भी रह रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। रात का समय है, 2:15 लिखा है इतिहास में, रात के 1:15 रहते हैं। आज बहुत सारे संगत के सवालों के जवाब देने के, अमृत वेले कितने बजे, अमृत वेले कैसे, एक एक चीज के दास ने पॉइंट्स बनाए कि सबको शंकाएं दूर हो जाए अमृत वेले के बारे में, जो नई संगत भी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज अमृत वेले का जो सही समय लिखा है ना इतिहास में, जो सारे महापुरुषों ने कहा है हम गृहस्थियों के लिए, जो सही समय कहा है वो है रात को 2:15। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु नानक पाशा का इतिहास आता है कि रात को 1:15 रहते, एक पैर होता है 3 घंटे का, उसका 1/4 हुआ 1.25 घंटा, यानी कि 2:15। रात को 1:15 रहते, सूरज निकलने से पहले का समय 2:15। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का हुक्म 2:15। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जो 2:15 उठते हैं, क्योंकि 1/4 घंटा स्नान करके तैयार होने में और 3-6 पूरी एक घड़ी मिल जाए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा आनंद सिंह जी के बचन अमृत वेले 12 बजे ही शुरू हो जाता है, पर गृहस्थियों के लिए 2:15 का हुक्म है, 2:15 उठो, 3 बजे समाधि में लीन हो जाओ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। थोड़ा रुक जाओ 15 मिनट। धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज रात का समय 2:30 बजे के करीब तंबुओं के बाहर से गुजर रहे हैं और एक एक तंबू में झांक रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। किसी तंबू में कोई सोया है और किसी तंबू में उठ के कोई स्नान कर रहा है, कोई कंघा कर रहा है, कोई केश धो रहा है, अपने अपने तंबू में सिखों को, और वहां पर गुरु गोविंद सिंह जी महाराज निशान लगाते जा रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जहां उठे हैं वहां पे अलग निशान, जो सोए हैं वहां पे अलग निशान। दिन चढ़ा, सारे सिखों को अपने पास बुलाया और कहने लगे जिन तंबुओं पे ये निशान लगे हैं देखिए वो एक तरफ हो जाओ, और जिन तंबुओं पे वो निशान लगे एक तरफ हो जाओ। अब गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने जो वचन कहे हमारे लिए एक शिक्षा है, कहने लगे चाहे आप अपने आप को मेरे सिख कहते हो, पर मैं कह देता हूं जिन तंबू पर मैंने निशान लगाए, जो उठे थे इस तरफ खड़े हैं, मेरे सिख केवल ये हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, मेरे सिख केवल वो हैं जो अमृत वेले उठ के स्नान कर रहे थे या तैयार हो रहे थे अमृत वेले नाम जपने के लिए, जो सोए हुए हैं वो मेरे सिख नहीं है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, निर्णय कर दिया उन्होंने। देखिए वो सिंह वो थे जो उनके लिए मरने के लिए तैयार बैठे हैं, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के लिए,
युद्ध के मैदान में भूखे रह रहे हैं, जंगलों में रह रहे हैं गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के लिए, पर गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहते चाहे कुछ भी कर ले तू, अगर अमृत वेला नहीं संभालता मेरा सिख नहीं है तू। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, संभालो अमृत वेला। एक एक बात यहाँ पे चोट करनी चाहिए, चोट गुरु सतगुर का जो सिख अखाए सो पालके उठ, हर नाम ते आवे। गुरु रामदास जी कहते हैं उद्दम करे पलके प्रभाती स्नान करे अमृतसर नावे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, अमृत वेला उठने के लिए उद्दम करना पड़ता है, इसलिए तो कहा है साबाई सलाह जिन्हें त्याया एक मन से ही पूरे शाह वक्ते ऊपर लड़ मुए। अमृत वेला उठने के लिए मन से युद्ध करना पड़ता है, जो उस वक्त मन को हरा कर उठ बैठते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी कहते हैं मेरे लिए नजरों में वो शहीद है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, शहीद का दर्जा प्राप्त होता है हर रोज उसे जो अमृत वेले नींद को मार कर उठते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अमृत वेले बोले आग भी हा, अमृत वेले बोले अमृत वेले बोलिया भी हा, अमृत वेले बोलिया प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी के वचन, तू अमृत वेला संभालता है, तेरा कोई नुकसान हो जाए, तेरा कुछ चला जाए, किसी भी प्रकार का आर्थिक कोई नुकसान हो जाए, पारिवारिक कोई नुकसान हो जाए, बाबा नंद सिंह जी के वचन, तेरा अमृत वेला है, कई गुना होकर तुझे वापस मिल जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कई गुना होकर अगर तू संभाल के रखेगा अमृत वेला। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कितनी भी बड़ी मुसीबत आ जाए, कितनी भी बड़ी, अगर है अमृत वेला सूली का सूल हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सच है। पूछ के देखो एक दूसरे से, हजारों प्रमाण हैं। आपको पता है अब तो एक टीम बनाई गई है जो हर स्थान पर जाएगी, क्योंकि लोगों के इतने वीडियोस इतने ऑडियोज आते हैं कि हमारे साथ ऐसे हुआ भाई साहब, हमारे साथ ऐसे हुआ, चमत्कार हुआ, ऐसे ऐसे चमत्कार बताते हैं सुनकर सच में हैरानी होती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो मैंने कहा मैं स्टेज पे बताऊंगा तो लोग कहेंगे शायद भाई साहब बढ़ा चढ़ा कर बता रहे, इसलिए मैंने एक टीम बनाई कैमरामैन की कि जाओ जो बुलाता है ना, जो भेजता है उनके पास जाओ, हर शहर में उनकी वीडियो रिकॉर्डिंग बनाओ, उनके मुख से बुलवाओ, ताकि हम चैनल में डाल के सबको दिखा सके अमृत वेले की बढ़ियाई क्या है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उनका फोन नंबर दो, किसी को फोन करके उनसे पूछना हो तो पूछ ले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कितनी बढ़ियाई करें, कम है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ऐसी ऐसी बीमारियां जिनका इलाज नहीं है, रिपोर्ट्स में से बीमारी गायब हो जाती है अमृत वेला संभालने से। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ऐसे तो कितने ही केस हैं यहाँ के, इस दरबार के ही हैं, बाहर के तो बात ही छोड़ दो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अमृत वेला, अमृत वेला, अमृत वेला। अमृत वेले बोले आग भी हा,
अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबीहा, अमृत वेले बोलिया। फरीदा पिछली रात ना जागियो, जीवन से बोलिए धन गुरुनाथ। फरीद जी, भगत फरीद जी अपने आप को मृत घोषित कर रहे हैं कि अगर मैं पिछली रात नहीं उठा, अमृत वेला नहीं संभाला मैंने एक रात भी, खुदा की नजरों में मेरी मौत हो जाती है। यहाँ से बोलिए धन गुरुनाथ। अपने आप को मृत घोषित कर दिया कि मैं लाश हूँ, क्योंकि अगर मेरे में जान होती तो मैं अमृत वेले उठता। यहाँ से बोलिए धन गुरुनाथ। संभालो अमृत वेला, अपने मन को बार बार चोट मारो कि हे गुरु नानक तेरे दर पे बैठा हूं, तरस कर। मैं पूरी कोशिश करूंगा, अमृत वेला संभालूंगा, पर ताकत तू देना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पूरी कोशिश क्या होती है पता है? सबसे बड़ी प्रॉब्लम हमारी ये है, हम कोशिश करते नहीं, कह देते हैं कोशिश करेंगे। ज्ञानी पिंदरपाल सिंह जी कहते मेरे पास एक माता आ गई रोते हुए, अमृत वेले नहीं उठा जाता, अमृत वेले नहीं उठा जाता, अमृत वेले नहीं उठा जाता, कृपा करो। ज्ञानी पिंदरपाल सिंह जी कहते सोते कितने बजे? कहने लगे एक बजे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहने लगे माता तेरे लिए मैं अरदास करूंगा कि तेरा सोने का समय बन जाए, पहले सोने का समय बन जाए ये अरदास करूंगा। अरे एक बजे सोकर तीन बजे उठने की अरदास करना, दो बजे उठने की अरदास करना, ये तो गुरु से मजाक है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये कृपा होती है महापुरुषों पे। यहाँ जिसका अभ्यास हो गया हो कई कई सालों का, जिसका अभ्यास पक्का हो गया ना कई सालों का, 10-12 साल हो गए हो अमृत वेले उठते हुए, फिर वो ना सोए चाहे आधा घंटा सोए चाहे 15 मिनट सोए, 1 घंटा आराम करके भी उठ सकता है। पर शुरुआत में अगर अमृत वेले उठना चाहते हो तो पहले सोने का समय संभालो। 4 घंटे मिनिमम नींद चाहिए, 4 घंटे अमृत वेले उठने से पहले, अगर उठने के बाद उपवासियां नहीं लेनी है तो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कहते अमृत वेले नींद आती है, सोए नहीं होते, मजबूरी है। कई लोगों की काम से लेट आते हैं, पता सुबह नहीं उठ पाएंगे, वो अमृत वेला करके कर रहे हैं, उनकी नींद भी परवान, मेहनत करके आए, थके हुए हैं, रात को अमृत वेला करके सो रहे हैं क्योंकि मजबूरी है, परवान है वो, बाबा नंद सिंह जी के वचन पर। जिनको टाइम है, जिनके पास समय, गुरु नानक ने ऐसा कारोबार दिया है कि जल्दी सो सकते हैं, वो इसका लाभ उठाएं, इसका फायदा बहुत ज्यादा है। मन ऐसे जुड़ जाता है जब स्नान करके अमृत वेले जब आप बैठते हो सोकर 3-4 घंटे, मन बहुत जल्दी जुड़ जाता है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। अपने सोने का समय संभालो। अगर 2 बजे उठना है 10 बजे आराम में हो जाओ, 3 बजे उठना है 11 बजे आराम में हो जाओ, इससे लेट मत करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। पर कोशिश करो रात के 1:15 रहते, 1:15। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के वचन है ना, अमृत वेले के बाद ऐसे गिन रहे थे उंगलियों पे। भाई दया सिंह जी पास में खड़े, पाछा क्या गिन रहे हो? रोज देखता हूँ आप अमृत वेला अपना नित्रेम करने के बाद अब उंगलियों पे कुछ गिनते हो। कहने लगे दया सिंह जो अमृत वेला संभालते हैं ना मेरे प्यारे, जो मुझे याद करते हैं, अमृत वेले के बाद मैं उन्हें याद करता हूँ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
उनकी हाजिरी लगाते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज हमें याद करें, इससे बड़ी क्या बात हो सकती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अमृत वेले बोलिया बबिहा, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबिहा, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबिहा, अमृत वेले बोलिया, तादर सुनी पुकार, सुनी पुकार, तादर सुनी पुकार, तादर सुनी पुकार, तादर सुनी पुकार, अमृत वेले वेले बोलिया बबिहा, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबिहा, अमृत वेले बोलिया। घर से बोलिए धन गुरु नानक, अमृत वेले बोलिया बबिहा, बबिहा अमृत वेले बोलिया। ये पक्षी कैसे उड़ जाते हैं, कौन सी अलार्म क्लॉक लगाती है ये? प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कभी देखे पक्षियों के उठने का फिक्स टाइम है? अपने आप जिस पेड़ में बैठे होते हैं ना, उस पेड़ में शोर मच जाता है, सारे पक्षी जब उठते हैं, एक फिक्स समय उनके उठने का, अमृत वेले। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। क्या करते हैं वो, कभी विचार करो, प्रकृति क्या करती है, वो समय पर सो जाते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। समय पर सो जाते हैं, समय पर अपने आप उठ जाते हैं, हमारे सोने का समय बिगड़ चुका है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। सोशल मीडिया सबसे ज्यादा खतरनाक काम इसने किया है, कोई भी हो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। हमारा जंग है, हमारी जंग है इससे, कल युग से। वो गलत चीज भेजेगा, हमने अच्छी चीज भेजनी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। जुड़ो और जोड़ो दूसरों को अमृत वेले से, जोड़ो, जोड़ने के जैसा कोई पुण्य नहीं, कोई पुण्य नहीं। अकेले बैठ के कितना नाम जप लेंगे, दूसरों को जोड़ने से इतना पुण्य बन जाता है, साल भर का नितन में एक तरफ, एक को जोड़ दो उसका फल एक तरफ। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, जोड़ो, जोड़ने में समय लगाओ, अपना समय जो हम व्यर्थ करते हैं यहाँ वहाँ, जोड़ने में लगा दो। दोस्त के पास जाओ मिलने, मित्र के पास बैठो, खाओ पियो साथ में, और साथ में अमृत वेले की बढ़ियाई करते जाओ। मोबाइल पकड़ के चैनल सब्सक्राइब कर दो, दोस्ती निभाओ, सच्चे दोस्त बनो, उसका भला करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। कहीं एक शब्द सुन लिया, कभी एक कथा सुन ली, पता नहीं होता कौन सी घड़ी कैसी है, गुरु नानक की एक कही हुई बात हृदय में चोट कर दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, और बन जाए उसका अमृत वेला। अगर किसी एक का भी अमृत वेला बन गया ना, हमारे जीवन का मनोरथ पूरा हो जाएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, सारे बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक,
ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ, ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਵੱਡੜੇ ਚਾਲ ਚਲੂੰਬਣੇ ਨਾਵੜਾ ਲਈਏ ਕਿਸ ਨਾਉ ਲਈਏ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪੰਨਨ ਕਰਨ ਸਮਰਥ ਨਾਉ ਲਈਏ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਪੰਨਨ ਕਰਨ ਸਮਰਥ ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਤੀਸਰੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਅਮਰਦਾਸ ਜੀ ਫੁਰਮਾ ਰਹੇ ਹੈ, ਵੱਡੜਾ ਚਾਲ ਚਲੂ ਬਣੇ ਨਾਵੜਾ ਲਈਏ ਕਿਸ, ਕਿ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ ਕੇ ਮੈਂ ਕਿਆ ਕਰੂੰ, ਸਵਾਲ ਪੁੱਛ ਰਹੇ ਹੈ। ਸੁਵਖਤੇ ਘੁਸਮੂ ਸੇ ਸਮੇਂ ਜਿਸੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲਾ ਕਹਾ ਹੈ, ਜਾਲਾ ਕੇ ਉਸ ਸਮੇਂ ਮੈਂ ਉੱਠ ਕੇ ਕਿਆ ਕਰੂੰ, ਸਬਸੇ ਨੇਕ ਕਾਮ ਕਿਆ ਹੈ, ਤਾਂ ਜਵਾਬ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਨਾਉ ਲਈਏ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਹੈ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਕਿਉਂ ਕਹਾ ਹੈ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਉੱਠ ਜਾਤੇ ਹੈ ਪਰ ਕਾਮ ਦੂਸਰੇ ਕਰਤੇ ਹੈ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਉੱਠ ਵੀ ਜਾਤੇ ਹੈ ਪਰ ਕਾਮ ਦੂਸਰੇ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋਤੇ ਹੈ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਉੱਠਾ ਹੈ ਤੋ ਨਾਮ ਜਪ, ਕਿਸਕਾ, ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਕਾ ਜੋ ਮਾਰਨੇ ਮੇ ਔਰ ਜੀਵਾਲਨੇ ਮੇ ਸਮਰਥ ਹੈ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਜੋ ਮਰੇ ਹੋਏ ਕੋ ਜੀਵਿਤ ਕਰ ਸਕਤਾ ਹੈ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੇ ਬਚਨ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੇ ਬਚਨ ਕਿ ਜਿਸਕਾ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਕਾ ਨੇਮ ਪੱਕਾ ਹੈ, ਹਮੇ ਉਸਕੀ ਰਕਸ਼ਾ ਕਰਨੀ ਪੜਤੀ ਹੈ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਚਾਹੇ ਕਿਤਨਾ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸਮੇਂ ਆ ਜਾਏ, ਅਗਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਕਾ ਨੇਮ ਪੱਕਾ ਹੈ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੋ ਰਕਸ਼ਾ ਕਰਨੇ ਆਉਣਾ ਪੜਤਾ ਹੈ। ਕਿਤਨੀ ਸਾਖੀਆਂ ਸੁਣੀ ਹਮਨੇ, ਕਿਤਨੀ। ਇਹ ਤੋਂ ਬਾਤ ਹੋ ਗਈ ਉਸ ਸਮੇਂ ਕੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਜਬ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਸਰੀਰ ਮੇ ਥੇ। ਆਜ ਵੀ ਰਕਸ਼ਾ ਹੋਤੀ ਹੈ, ਆਜ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਖੀਏ, ਆਜ ਦਿਨ ਹੈ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਾ, ਪਰ ਕਥਾ ਚੱਲਦੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਬਾਬਾ ਅਨੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੇ ਬਚਨ, ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਕੇ ਮਨ ਮੇ ਇਹ ਖਿਆਲ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕੋਈ ਔਰ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੋਈ ਔਰ, ਤੋ ਭਗਤੀ ਥਾਂ ਨਹੀਂ ਪੜੇਗੀ। ਹਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਵਹੀ ਜੋਤ ਹੈ, ਦਸਵੀਂ ਜੋਤ ਕਹਤੇ ਹੈ ਨਾ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਸੀ, ਸਿੰਧੀ ਮੈਂਟੈਲਿਟੀ ਚੇਂਜ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਤਾ ਹੈ। ਜਬ ਛੋਟਾ ਥਾ ਨਾ ਦਸ, ਤੋ ਜਬ ਆਇਆ ਯਹਾਂ ਪੇ, ਤੋ ਜਬ ਵੀ ਦੇਖਤਾ ਥਾ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਗੁਰਪੁਰਬ ਪੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀ ਬੀੜੀ, ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਾ ਮਨਾਓ ਤੋ ਕੋਈ ਆਤਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਪੁੱਛਾ ਬਈ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਤੇ, ਤੋ ਪਤਾ ਚਲਾ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਤੋ ਬਹੁਤ ਲੜਾਈਆਂ ਕਰਤੇ ਥੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਲੜਾਈਆਂ ਕਰਦੇ ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਹਮੇ ਪਸੰਦ ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪਸੰਦ ਹੈ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਫਿਰ ਇਤਿਹਾਸ ਬਤਾਇਆ ਸੰਗਤ ਕੋ ਕਿ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਕਿਉਂ ਕਿਰਪਾਨ ਉਠਾਈ। ਡਾਕਟਰ ਵੀ ਤੋ ਚਾਕੂ ਸੇ ਕਾਟਤਾ ਹੈ, ਮਾਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਨਹੀਂ, ਬਚਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਤਲਵਾਰ ਕਿਰਪਾਨ ਉਠਾਈ, ਰਕਸ਼ਾ ਕਰਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਹਿੰਦੂ ਧਰਮ ਕੇ, ਆਪਣੀ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਕੌਣ ਕਰਤਾ ਹੈ ਆਜ ਕਿਸੀ ਕੇ ਲੀਏ ਕੁਛ, ਆਪਣਾ ਸਰਬੰਸ ਵਾਰ ਦਿਆ, ਦੂਸਰੋ ਕੇ ਲੀਏ, ਆਪਣੇ ਲੀਏ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਦੂਸਰੇ ਸਮਝਤੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਥੇ ਨਾ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਉਹਨੇ ਉਹ ਵੀ ਆਪਣੇ ਲਗਤੇ ਥੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ ਜੋ ਹੋਤੇ ਹੈ ਉਨਕੀ ਅਵਸਥਾ ਬਾਉਂਡਰੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਤੀ, ਉਹ ਤੋ ਦੇਸ਼ੋ ਕੋਈ ਬਾਉਂਡਰੀ ਕੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਮਾਨਤੇ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਉਹ ਤੋ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ, ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ, ਦਸਵੀਂ ਜੋਤ। ਪਿਆਰ ਸੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਸਾਰੇ ਬੋਲੀਏ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਿਹਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ
अमृत वेले बोलिया बबीहा, अमृत वेले बोलिया, अमृत वेले बोलिया बबीहा, अमृत वेले बोलिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ये घटना संत सुजान सिंह जी सुनाया करते हैं। संत सुजान सिंह जी बाबा नंद सिंह जी के कीर्तनी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। बाबा नंद सिंह जी कहा करते थे, गुरु नानक पातशाह के पास था मर्दाना, हमारे पास है सुजाना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। ऐसे कीर्तनी, ऐसे महान कीर्तनी है, कीर्तनियों में कीर्तनी है, शिरोमणि कीर्तनी है संत सुजान सिंह जी महाराज। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। वो ये घटना सुनाया करते थे, कहते एक सिख दुकान पर बैठा है, उसका नाम है इतिहास में बसंत सिंह। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। इसी घरवाली का नाम आया दया कौर। ये दोनों गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के अमृत छका हुए पक्के सिख। अमृत वेले उठते हैं, पांच बाणियों का पाठ करते हैं। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का एक तस्वीर लगा के, बड़ी प्यारी तस्वीर बना के ना किसी पेंटर से, आसन पे रखी हुई है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। और ये घटना कब की? अभी की नहीं, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज को जाकर 50 साल हो चुके हैं, ज्योति ज्योत समाए शरीर छोड़कर। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज नहीं गए, ज्योति ज्योत दिवस जिसे कहते हैं कि संसार को शरीर को छोड़कर जब वो गए, 50 साल बीत चुके हैं, उसके बाद की घटना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। अमृत वेले उठते हैं, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का आसन लगाया हुआ तस्वीर रख के, अमृत वेले उठ के श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी का प्रकाश भी करके रखा है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। घर में दुकानदार है, दुकान पे बैठे हैं, दा शॉट में लेता है। संत सुजान सिंह ने बड़ी डिटेल में बताई कि चिट्ठी आई, चिट्ठी खोली, दा शॉट में ले रहे हैं। चिट्ठी आई, उसमें पढ़ा कि साले की शादी है, बुलाया अर्जेंट आ जाओ, 2-3 दिन में ही शादी है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। घर पहुंचे, घर वाले से कहा कि आपके भाई की शादी है, चलना है, तैयारी करो, सामान इकट्ठा करो। तो घर वाले कहने लगी, बहुत दूर है सफर, कोई घोड़ा कर लो, घोड़ा गाड़ी कर लो, ताकि थोड़ा चल लेंगे, थोड़ा घोड़े पर सवार रहेंगे। उस समय गाड़ियां तो होती नहीं थी, और ये इतने ज्यादा धनवान भी नहीं थे कि अपनी घोड़े गाड़ी या कुछ हो। तो इन्होंने सोचा क्या करूं, सोच ही रहे थे कि एक पठान आ गया घोड़ा लेकर, कहने घोड़ा चाहिए, कहीं जाना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। उस जमाने में ऐसे होता था ना, पठान ने घोड़ा ले आया, घोड़ा बहुत खूबसूरत था। अब इनके पास जेवरात भी हैं, धन भी है, बहुत कुछ है, क्योंकि शादी में जा रहे हैं, सामान इकट्ठा किया है। तो बसंत सिंह कहता है, तेरे को जामनी देगा, हम तेरे तेरे साथ जाए इतने लंबे सफर पे, तू कौन है, तुझे जानते नहीं, इस गांव में तुझे कभी देखा नहीं। वो कहने लगा, मैं नया आया हूं, पर मेरे पे विश्वास करो ना आप, मैं आपको सफर पे लेके जाऊंगा, जहां बोलोगे आराम करने रुक जाऊंगा, जहां बोलोगे चलना है, सामान इस पे लाद देना, कभी आप इस पे बैठ जाना, बारी बारी से चले जाएंगे, इतना भाड़ा दे देना। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो बसंत सिंह कहने लगा, नहीं जाम नहीं दे, हमारे पास जेवरा था, इतना कुछ है, तू जाम नहीं दे, कोई यहाँ का कोई तुझे पहचानने वाला हो। तो अंदर से उसकी घर वाली बस दया कौर की आवाज आई कि सुनो, किसी के जामने का कोई फायदा नहीं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक।
जब कोई कुछ करता है तो बचाने ये जामनी देने वाला थोड़ा आता है, इसको बोलो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की जामनी दे दे बस। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कि गुरु गोविंद सिंह जी महाराज को हाजिर नाजिर जान के कह दे कि मैं कोई धोखा नहीं करूंगा, बस इतना कह दे हमारे लिए बहुत है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तो बसंत सिंह ने ये बात घोड़े वाले से कही पठान से कि तू कह दे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का मैं वास्ता लेता हूँ कि मैं कोई धोखा नहीं करूंगा, आपको मंजिल पर पहुंचा के आऊंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। वो पठान मनी मन मुस्कुरा रहा है, कहने का ठीक है मैं खा लेता हूँ कसम गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की कि मैं कोई धोखा नहीं करूंगा। और पूछता है वो कौन है गुरु गोविंद सिंह जी महाराज, कहने लगे हमारे गुरु जो शरीर छोड़ चुके 50 साल हो गए। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पठान हंसने लगा जोर जोर से, कहने के कितने मूर्ख लोग हैं, 50 साल हो गए गुरु को गए हुए और मुझसे कह रहे जामनी दे दो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की, कि अगर मैंने कुछ गलत किया तो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज से निपटना होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। भोला भाव गोविंद मिला है, उनका विश्वास है ना कि गुरु गोविंद सिंह जी महाराज शरीर छोड़ के गए हैं पर हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। कितना विश्वास होगा कि किसी इंसान की जामनी नहीं दिलवाई, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज की दिलवा दी कि अगर कुछ गलत किया तो गुरु गोविंद सिंह जी महाराज से निपटना होगा। चल पड़े पठान मनी मन मुस्कुरा रहा है क्योंकि धोखेबाज ही था। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। रास्ते में रुके, भोजन खा रहे, भोजन खाने के बाद सुस्ती आई, आराम में हो गए। पठान कहता है मैं घोड़े को पानी पिला के लाता हूँ। पठान चला गया, जब आया देखा सोए हुए हैं, मन तो बेईमान था पहले, उसने अपनी तलवार निकाली। बसंत सिंह सोया हुआ था, साथ में दया कौर भी सुस्ती में सोई हुई थी। उसने बसंत सिंह का गर्दन धड़ से अलग कर दी एक ही वार में। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। एक ही वार में बसंत सिंह की गर्दन अलग कर दी। दया कौर ने जब आवाज सुनी देखा उसकी तो दुनिया ही लुट गई। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। कहती है तूने क्या किया, हमने तुझे वास्ता दिया था गुरु गोविंद सिंह जी महाराज का। वो कहने लगा कौन गुरु गोविंद सिंह जी महाराज, मैं नहीं जानता, और तुम्हारे जैसे पागल मैंने नहीं देखे, मूर्ख इंसान नहीं देखे। गुरु 50 साल पहले शरीर त्याग चुका है, ज्योति दिवस है उसका, 50 साल हो गए और उसकी जामनी दे रहे हो, वो बचाने आएगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। दया कौर की आंखों में आंसू आ गए, कहने लगे तूने मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज को पहचाना नहीं, तुझे उनसे निबटना होगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तूने गलत किया है, अगर हिम्मत होती तो जब ये जाग रहे थे मेरे पति तब हमला करता, तो देखता सिख कैसे लड़ते हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। तूने नींद में इनकी हत्या की है। तो पठान हंस के कहने लगा तू मेरे साथ चल, मैं तुझे अपनी बेगम बनाऊंगा और धन भी मेरे साथ, अगर तू नहीं चलेगी तो तेरी गर्दन भी धड़ से अलग कर दूंगा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पठान उसका हाथ पकड़ कर खींच रहा है जबरदस्ती, और ये दया कौर ने अरदास की गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के चरणों में, हे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज आपका वचन है, हमने आप पे भरोसा करके इस पे विश्वास किया, कृपा करो रक्षा करो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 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 विश्वास की बात है सात संगत जी, हमें नहीं विश्वास पर दया कौर को विश्वास है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। हमरी करो
गोविंद सिंह जी की कथा चालू और पांच प्यारे आ रहे हैं, इन्हें भी जी आया कह दें। जी आया नू, जी आया नू, ऐसी घटना साथ संगत जी। दया कौर ने बेनती की, अरदास की, हे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज, आपका वास्ता दिया था इस पठान को, ये जुल्म कर रहा है, मेरी आबरू पर बनाई है, मेरी पति की हत्या कर दी, आप आओ तरस करो, मेरी रक्षा करो। क्या देखते हैं सामने, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज घोड़े पे सवार पांच प्यारों के साथ आ रहे हैं। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज घोड़े पे सवार पांच प्यारों के साथ आ रहे हैं और वो जोर से चिल्लाने लगी, मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज आ गए, मेरे गुरु गोविंद सिंह जी महाराज आ गए। पठान कहता है, हंसने लगा जोर जोर से, कि वो गुरु जो 50 साल पहले शरीर छोड़ गया वो कैसे आ सकता है, तू कैसे बातें कर रही है। तो पठान ने जब पीछे मुड़कर देखा, हैरान हो गया। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने कमान में तीर डाला, एक तीर छोड़ा पठान के छाती में सीधा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, पठान वहीं ढेर हो गया। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज घोड़े से उतर कर आए, दया कौर चरणों पे गिर पड़ी। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज कहने लगे, हम आ तो गए हैं, अब उठ, हम तेरी भावना से, तेरी भावना से प्रसन्न है, मांग ले जो मांगना है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तूने इतने प्रेम से पुकारा, तेरा नेम पक्का, तेरा प्रेम पक्का, हमें आना पड़ा। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, तेरे नेम से कुर्बान, तू मांग क्या मांगती है। तो उसने बड़ी जुगती अपनाई साथ संगत जी। इतिहास में लिखा, दया कौर कहने लगी, मुझे मांगना नहीं आता, पर मेरे पति को बड़ा ज्ञान है, क्या मांगना है क्या नहीं मांगना, आप उसे कहो, वो पूछे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक, कहती मुझे मांगना नहीं आता, मेरे पति बड़ी ज्ञानी है, उनसे कहो वो कि वो मांगे आपसे जो मांगने हैं। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज मुस्कुरा के कहने लगे, कहती है मांगना नहीं आता, और अपने पति का जीवन भी मांग लिया। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज ने उस वक्त उसका सर उठा के धड़ के साथ रखा और दया सिंह जी से कहने लगे,
अमृत पिला दे इसे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। पांच वाणी को जो तैयार किया अमृत होता है वो उसके मुख में डाला गया। पति उठकर बैठ गया। मृतक को जीवालन हार। ये अतकथनी नहीं, वाणी से प्रमाणित करती है कि गुरु चाहे तो मरे हुए को जीवित कर दे। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। ये हमारा क्या हो रहा है? हम मरे हुए थे ना, आत्मा मर चुकी थी हमारी। अमृत वेला देकर क्या किया हमें? जीवित किया है गुरु ने। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। ये सच्ची घटना है साथ संगत जी। गुरु गोविंद सिंह जी महाराज आज भी रखा करते हैं। अगर कोई संभाल ले अमृत वेला पक्का नेमी, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज को रखा करनी पड़ती है। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। धन गुरु नानक। फिर से दास बेनती करता है सारी संगत के चरणों में, अमृत वेला संभालो, सोने का समय संभालो, किसी प्रकार संभालो। केवल यहाँ मत बैठो, अमृत वेले उठकर भी बैठो। केवल जकारे मत छोड़ो, नींद को भी छोड़ो। प्यार से बोलिए धन गुरु नानक। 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 अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया। अमृत अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया। अमृत वेले बोलिया बबीहा। वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया। अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया। तादर सुनी पुकार। तादर सुनी सुनी पुकार। अमृत वेले बोलिया। अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया। अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया। अमृत वेले बोलिया बबीहा। अमृत वेले बोलिया। तादर सुनी बोलिया। अमृत
ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਬਵੀ ਹਾਂ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਵੇਲੇ ਬੋਲਿਆ ਕਿੰਨਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੂੰ ਰੱਬਾ ਕਿਵੇਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਾਵੇ ਹਰ ਦਮ ਹਰ ਵੇਲੇ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂ ਮੈਂ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂ ਮੇਰੇ ਦਾਤਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ੁਕਰ ਕਰਾਂ ਮੇਰੇ ਦਾਤਾ।
ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਕਵਿਓ ਬਾਚ ਬੇਨਤੀ ਚੌਪਈ ਅਮਰੀ ਕਰੋ ਹੱਥ ਦੇ ਰਚਾ ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਚਿਤ ਕੇ ਇੱਛਾ ਤਵ ਚਰਨਨ ਮਨ ਰਹੇ ਹਮਾਰਾ ਆਪਣਾ ਜਾਨ ਕਰੋ ਪ੍ਰਤ ਪਾਰਾ ਹਮਰੇ ਦੁਸ਼ਟ ਸਭੈ ਤੁਮ ਕਾਵੋ ਆਪ ਹੱਥ ਦੇ ਮੋਏ ਬਚਾਵੋ ਸੁਖੀ ਬਸੇ ਮੋਰੋ ਪਰਵਾਰਾ ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਸਭੈ ਕਰ ਤਾਰਾ ਮੋਰ ਅੱਛਾ ਨਿਜ ਕਰ ਦੇ ਕਰੀਐ ਸਭੈ ਰਨ ਕੋ ਆਜ ਸੰਗਰੀਐ ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਹਮਾਰੀ ਆਸਾ ਹੋਰ ਭਜਨ ਕੇ ਰਹਿ ਪਿਆਸਾ ਤੁਮੇ ਛਾਡ ਕੋਈ ਔਰ ਨਾ ਕਿਆਉ ਜੋ ਪਰ ਚਾਹੋ ਸੋ ਤੁਮ ਤੇ ਪਾਉ ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਹਮਾਰੇ ਤਾਰੀਐ ਚੁਣ ਚੁਣ ਸਤਰ ਹਮਾਰੇ ਮਾਰੀਐ ਆਪ ਹੱਥ ਦੇ ਮੁਝੇ ਉਭਰੀਐ ਅਰਧ ਕਾਲ ਕਾ ਤ੍ਰਾਸ ਨਵਾਰੀਐ ਹੋ ਜੋ ਸਦਾ ਹਮਾਰੇ ਪਛਾ ਸਿਰਸ ਤੁਝ ਜੋ ਕਰਿਓ ਰਚਾ ਰਾਖ ਲਿਓ ਮੋਇ ਰਾਖਣ ਹਾਰੇ ਸਾਹਿਬ ਸੰਤ ਸਾਹਿਬ ਪਿਆਰੇ ਦੀਨ ਬੰਧ ਦੁਸ਼ਟਨ ਕੇ ਹੰਦਾ ਪੁਰੀ ਤਤਰ ਦਸ ਕੰਤਾ ਕਾਲ ਪਾਏ ਬ੍ਰਹਮਾ ਬਪ ਤਰਾ ਕਾਲ ਪਾਏ ਸਭ ਜੋ ਅਵਤਾਰਾ ਕਾਲ ਪਾਏ ਕਰ ਬਿਸ਼ਨ ਪ੍ਰਗਾਸਾ ਸਗਲ ਕਾਲ ਕਾ ਕੀਆ ਤਮਾਸਾ ਜਮਨ ਕਾਲ ਜੋ ਕੀ ਸ਼ਿਵ ਕੀਓ ਵੇਦ ਰਾਜ ਬ੍ਰਹਮਾ ਜੋ ਥਿਓ ਜਮਨ ਕਾਲ ਸਭ ਲੋਕ ਸਵਾਰਾ ਸਕਾਰ ਹੈ ਤਾਏ ਹਮਾਰਾ ਜਮਨ ਕਾਲ ਸਭ ਜਗਤ ਬਨਾਯੋ ਦੇਵ ਦੈਤ ਜਲ ਛਨੀ ਉਪਜਾਯੋ ਆਦ ਅੰਤ ਕੇ ਅਵਤਾਰਾ ਸੋਇ ਗੁਰੂ ਸਮਝਿਓ ਹਮਾਰਾ ਨਮਸਕਾਰ ਤਿਸਹੀ ਕੋ ਹਮਾਰੀ ਸਗਲ ਪ੍ਰਜਾ ਜਿਨੇ ਆਪ ਸਵਾਰ ਸੇਵਕਨ ਕੋ ਸਿਵ ਗੁਣ ਸੁਖ ਦੀਓ ਸਤਰਨ ਕੋ ਪਲ ਮੋਹਬਤ ਕੀਓ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਅੰਤਰ ਕੀ ਜਾਣਤ ਭਲੇ ਬੁਰੇ ਕੀ ਪੀਰ ਪਛਾਣਤ ਚੀਟੀ ਤੇ ਕੁੰਜਰ ਅਸਤੋਲਾ ਸਭ ਪਰ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਕਰ ਭੋਲਾ ਸੰਤਨ ਦੁਖ ਪਾਏ ਤੇ ਦੁਖੀ ਸੁਖ ਪਾਏ ਸਾਧਨ ਕੇ ਸੁਖੀ ਇੱਕ ਇੱਕ ਕੀ ਪੀਰ ਪਛਾਣੈ ਕੱਟ ਕੱਟ ਕੇ ਪਟ ਪਟ ਕੇ ਜਾਣੈ ਜਬ ਉਦ ਕਰਖ ਕਰਾ ਕਰ ਤਾਰਾ ਪ੍ਰਜਾ ਤਰਤ ਤਬ ਦੇ ਅਪਾਰਾ ਜਬ ਆ ਕਰਖ ਕਰ ਤੋਂ ਕਬ ਜੇਤੇ ਬਦਨ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਸਭ ਧਾਰੈ ਆਪ ਆਪਣੇ ਬੋਝ ਉਤਾਰੈ ਤੁਮ ਸਭ ਹੀ ਤੇ ਰਹਿਤ ਨਿਰਾਲਮ ਭੇਦ ਭੇਦ ਅਰਿਆਲਮ ਨਿਰੰਕਾਰ ਨਿਰਵਕਾਰ ਨਿਰਲੰਬ ਆਦਿ ਅਨਿਲ ਅਨਾਦ ਅਸੰਭ ਤਾਂ ਕਾ ਮੂੜ ਉਚਾਰ ਤੁਭੇਦਾ ਕੋ ਪੇਵ ਨ ਪਾਪ ਤੁਭੇਦਾ ਤਾਂ ਕੋ ਕਰਪਾਨ ਅਨਮਾਨਦ ਮਹਾ ਮੂੜ ਕਛ ਭੇਦ ਨ ਜਾਣੇ ਮਹਾਨ ਦੇਵ ਕੋ ਕਹਿਤ ਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਾ ਚੇਨਤ ਨੈ ਪੈ ਆਪ ਆਪਣੀ ਬੁੱਧ ਹੈ ਜੇਤੀ ਅਰਗਤ ਪਿੰਨ ਪਿੰਨ ਤੋਇ ਤੇਤੀ ਤੁਮਰਾ ਲਖਾ ਨ ਜਾਏ ਪਸਾਰਾ ਕੈ ਕੁਜ ਸਜਾ ਪ੍ਰਥਮ ਸੰਸਾਰਾ ਏਕੈ ਰੂਪ ਅਨੂਪ ਸਰੂਪਾ ਰੰਗ ਪਇਓ ਰਾਵ ਕੈ ਕੋਪਾ ਅੰਡਜ ਜੇਰਜ ਸੇ ਤਜ ਕੀਨੀ ਕੁਜ ਖਾਨ ਬਹੁ ਰਚ ਦੇਨੀ ਕਹੂੰ ਕੁਲ ਰਾਜਾ ਹਵ ਬੈਠਾ ਸਮਟ ਪਿਓ ਸੰਕਰ ਬੈਠਾ ਸਗਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਦਿਖਾਏ ਅਚੰਭਵ ਆਦ ਜੁਗਾਦ ਸਰੂਪ ਸੇ ਅੰਭਵ ਅਵਰ ਅੱਛਾ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਕਰੋ ਸੁਖਿਓ ਵਾਰਿਆ ਸਿੱਖ ਸੰਗਰੋ ਦੁਸ਼ਟ ਜਿਤੇ ਉਠਵਤੇ ਉਤਪਾਤਾ ਸਗਲ ਮਲੇਸ਼ ਕਰੋ ਰਣ ਕਾਤਾ ਜੇ ਅਸ ਤੁਝ ਤਵ ਸਰਣੀ ਪਰੈ ਕਹਿ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖਤ ਹਵ ਮਰੈ ਉਰਖ ਜਵਨ ਪਗ ਪਰੇ ਤਿਹਾਰੇ ਤਿਨ ਕੇ ਤੁਮ ਸੰਕਟ ਸਭ ਤਾਰੇ
ਜੋ ਕਲ ਕੋ ਇੱਕ ਬਾਰ ਤੇ ਕਲ ਨਿਕਟਨੇ ਰੱਛਾ ਹੋਈ ਤਾਏ ਸਭ ਕਾਲਾ ਅਰਿਸ਼ਟ ਕਰੇ ਤਤ ਕਾਲਾ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਨ ਜਾਏ ਨਿਹਰੋ ਆਕੇ ਤਾਪ ਤਨਕਮੋ ਹਰੋ ਔਰੇ ਤੁਸੀਂ ਕਰਮ ਸਭ ਹੋਈ ਦੁਸ਼ਟ ਛਾ ਛੈ ਸਕੇ ਨ ਕੋਈ ਇੱਕ ਵਾਰ ਜਿਨ ਤੁਮੇ ਸੰਭਾਰਾ ਪਾਸ ਤੇ ਤਾਏ ਜਿਨ ਨਰ ਨਾਮ ਤੇ ਹਾਰੋ ਕਹਾ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਰਹਾ ਖੜਗ ਕੇ ਤੁਮੇ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪੋ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਉਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਬਚਾਈ ਖੜਗ ਕੇ ਤੁਮੇ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪੋ ਹੱਥ ਦੇ ਲਿਓ ਉਬਾਰੀ ਸਰਬ ਡੋਰ ਮੋ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਲੋਕ ਤੇ ਲਿਓ ਰਾਮ ਕਲੀ ਮੁਹੱਲਾ ਤੀਜਾ ਆਨੰਦ ਕਿਉਂ ਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਆਨੰਦ ਪਿਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ ਸਤਿਗੁਰ ਤਾਂ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇ ਕੀ ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਾਧਾਇਆ ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਸਾਰਨਾ ਅੰਗੀਕਾਰੋ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਕਾਰ ਸਭ ਸਵਾਰਨਾ ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਹੀਂ ਕਰ ਤੇਰੇ ਘਰ ਤਾਂ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕੁਛ ਹੈ ਜਿਵੇਂ ਸੋ ਪਾਰੇ ਸੱਚੇ ਸਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਈ ਘਰ ਤੇਰੇ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰ ਸੱਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ ਕਰਸਾਨ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਸਭਾਗੇ ਘਰ ਸਭਾਗੇ ਸਬਦ ਵਾਜੇ ਕੱਲਾ ਜਿ ਕਰਤਾਰੀਆਂ ਪੰਜ ਭੂਤ ਵਸ ਕੀਤੇ ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ ਮਨ ਸੁਣੋ ਵਡਭਾਗੀ ਹੋ ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਪਾਇਆ ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਸੂਰੇ ਤੇ ਪਵਿੱਤ ਸਤਿਗੁਰੂ ਰਿਹਾ ਭਰਪੂਰੇ ਬਿਨਵੰਦ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ ਵਾਜੇ ਅਨਹ ਧੁਰੇ ਸਲੋਕ ਪਾਉਣ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਂ ਆਈਆਂ ਵਾਚੇ ਧਰਮ ਹਜ਼ੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਧਿਆਇਆ ਜਿਨੀ ਨਾਮ
ਵਾਹਿਗੁਰੂ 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 ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਓਜਲੇ ਕੀ ਛੋਟੇ ਨਾਲ ਬੋਲੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਗੁਰੂ ਜੀ ਚਿੰਤਾ ਕਰ
ਗੁਰੂ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਜੀ, ਗੁਰੂ ਜੀ,
जय गुरु जी की। अब हम मंत्र जाप करेंगे। नमः शिवाय। शिव जी सदा Oh।
शिव जी सदा सहाय। ॐ नमः शिवाय। गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी की।